सीधा कर सकते हैं। अभी ये फोटो है, नहीं वो सीढ़ी से उतर रहे ना हाथ, वो जो कौन सा वाला है व्हाइट शर्ट का किधर है? हाँ वो व्हाइट शर्ट में है, वो रेलवे पुलिस कांस्टेबल है, वो ब्लैक टी शर्ट में है, वो चोर है। ये 9 मार्च को उसको पकड़ा, डुम्बरी स्टेशन के स्टेयरकेस का सीसीटीवी फुटेज का स्क्रीनशॉट है। पुलिस स्टेशन लेके गए, छोड़ दिया, क्या क्या हुआ, क्या क्या उनका लेन देन व्यवहार हुआ, जो भी मुझे बताया गया कॉन्फिडेंशियल, मैंने पूरे उनके कमिश्नर को बताया। और अच्छी बात है कि कमिश्नर बहुत अच्छे हैं, एकदम ऑनेस्ट है, तो इसके पहले भी कई बातें मैंने बताई है और हर में परफेक्ट कार्रवाई हुई है। तो ये पूरा आपको समझ में आया सिस्टम। अभी सक्सेस स्टोरी है कि 2 अप्रैल को कुर्ला स्टेशन हार्बर लाइन में एक डॉक्टर का मोबाइल एक चोर हाथ से लैरिश डब्बे में आके खींच के भाग गया, ऑपोजिट साइड जम मार के। उसका जुडिक्शन आता है वडाला रेलवे पुलिस स्टेशन। तो मैंने कहा पुलिस तो क्या है, हो सकता है कि डॉक्टर ने उनको बिठा के रखे, उनको पेशेंट रहते, बिजी रहते, वो चले जाएंगे, फिर वो वापस जाएंगे नहीं। तो मैंने कहा उनको मैं भी आता हूँ। गए, एफआईआर हुआ, और भी 5-6 लोग वहां वेट कर रहे थे, उनका भी एफआईआर हुआ। दूसरे दिन चोर भी पकड़ा गया, मोबाइल भी वापस मिल गया। और एक मिनट डॉक्टर आपको बताएंगे 2 मिनट एग्जैक्ट क्या हो रहा है, और मोबाइल भी दिखा देंगे। हेलो एवरीवन, मेरा मोबाइल चोरी हुआ था, आई थिंक गला बहुत बैठ गया। फिर समीर भाई accompanied me to file the complaint. When I was in the coach, मतलब what I did from Kurla, I came back to GTV and I thought that since my mobile was yanked at Kurla, I should file the complaint at Kurla police station. So I went there. So they said कि you have to go to Vadala. But when I visited Kurla police station, there were many people outside, and then I came to know कि every day there was single mobile which was getting theft, and it was going on since a week. By the time I reached Vadala police station, I came to know that the number was 8 per day. It was not 1 per day, it was 8 per day. So we filed a complaint, and later on we came to know that there were many people who are coming since last 2 to 3 months just to file the complaint, just to write an FIR. But since we were there and after seeing Samir Bhai, they just noted down the FIR of all the people. Approximately 7 to 8% का उन्होंने FIR notice किया. Then second day I received a call that your mobile has been regained and you have to just share your password and all. The procedure was very simple. You have to just carry your original documents, your identity proof, take them to the railway court and just present in front of the court that this was my mobile. You have to produce your bill and all and a letter. The court will give you a date. On the same date, you have to go with a 100 rupees stamp paper which is available at court, many courts. Nearby court. I took from the CST court. And it's very simple procedure. You just take that 100 rupees stamp paper, submit it again to the railway court, and from there they just issue a letter which you can carry to the concerned police station. Mine was Vadala, so I took it to the Vadala police station, and hardly it took 15 minutes and my mobile phone was recovered successfully. During this whole scenario, I wanted to share, when I was in the court waiting for this procedures to be done, there was a guy who purchased, his mobile was iPhone. Mine is not too costly, it's MI ka 10,000 ka. His was iPhone. It was around 65,000 ki 70,000 something. He purchased it from America, and the bill was issued in the name of his friend who resides in America.
and this phone was theft in Kurla station. So police was not noticing down his FIR since February. Mine was the case of April, his was February. Though one of his relative was a government servant. She was a constable or RPF, I'm not sure what she was, but he revealed this to me. And the day when we went to Vadala, he was there after saying Samir Bhai, his complaint was noticed, and even his phone was recovered within a week. So even he was indirectly thankful to Samir Bhai. So procedure is very simple, and I just wanted to say ki though some of our time and efforts gets wasted. Even I do understand. After 2 weeks, I had to visit my native place, so I was piled up with many pending works which I had to complete it. But it becomes a bit hectic. But if we don't go through the protocol, so we are encouraging the police, the robbers, and the society becomes corrupt as well. We say कि हाँ 10,000 का phone है, 10,000 हम 2 दिन में earn कर लेंगे, it's okay. But then what we say, पुलिस उनके साथ मिली हुई है, इनका ग्रुप रहता है, तो somewhere we are also responsible for making this vicious cycle. So we should take a step to break it off. Thank you. Madam, here I would like to ask as a layman. Now, you went with Samir Bhai, he was helping. Now, what you would advise a layman? Yeah. You said that 100 rupees scam, but in that 100 rupees, some content has to go. It was, see, as I said the whole story, my mobile phone was theft at Kurla. I went to Kurla station back from, because I was in the train. Now when I visited Kurla police station, initially they didn't entertain me, considering as a layman. I'll tell you frankly, till that time Samir Bhai was there, he didn't came to Kurla. Then I just said them that I'm a doctor. Then too they didn't entertain me. But then when I asked them that daily one mobile phone is being theft, then why don't you take a serious step against it? Then they became bit cautious कि यार ये कोई है कि जिसको थोड़ी बहुत चिंता. What we do, हम जाते हैं inquire करके आ जाते. We have to be strict with our rights. See, it's our right to inquire to them. And then my next was कि see, I didn't reveal his name, but I said कि I work with an activist. So then he said की तुमचा मोबाईल तुम्हाला नक्की मिळून जाईल. Then it's okay, he accompanied me, he was too helpful, he accompanied me to Vadala and all. Lekin if we are aware of our rights now, see Samir Bhai is there to help everyone, I would say. The main thing is कि we should sustain that. What happens, बहुत बार लोग पीछे हट जाते हैं when he comes in forefront to help them. Many people on their, I have noticed this, कि अभी जैसे मेरा कुछ खोया है या मैं कुछ फॉल्ट में हूँ, मुझे पुलिस से मिलना चाहिए, and he came to help me. बट जब पुलिस लेन देन पे आएगा ना, तो इवन आई वुड से हाँ समीर भाई क्यों नाम बदनाम करने का, सब जगह हम लेन देन करके सेटल कर देते. Many a time this thing has happened. So rather than bringing him to picture every time, what I suggest is we should be aware of our rights and we should have that gratitude towards it. Because when my phone was recovered, many commissioner, I don't know who he was, he said him कि आप वो डॉक्टर को भेज दो, उसका टाइम वेस्ट नहीं होगा, उसको कोर्ट में नहीं जाना पड़ेगा, एंड शी कैन रिकवर अ मोबाइल डायरेक्टली फ्रॉम द वडाला रेलवे पुलिस स्टेशन. शी डिड नॉट डू द पेपर वर्क. But then he and I, we were both in the perception that we'll go as per the protocol just to see how much time does it take. And frankly speaking, the CST railway court employees were very helpful. Friendly. Very helpful. That वो 100 rupees के stamp paper के लिए बिना we need not write anything. We just need to carry our identity card and our name and address on a plain paper with our signature. That's all. That's all. Nothing else. Thank you. And But what do they fill in that 100 rupees stamp paper? Pardon? What do they fill in it? See, we carry a letter released by the railway code along with that 100 rupees the stamp paper to the Vadala railway police station, and there they write that this was the whole story, whatever FIR was lodged, the whole story is being written on it. कि मेरा फोन ये तारीख को चोरी हुआ था, and then the following procedures were done by me. I'm submitting my Xerox copy of my documents, and this was my phone of so and so amount, and now I have regained it, and then we have to sign down. The theory or whatever the matter has been written by the constable present at the particular police station. I have one small question. Mike, She, yeah, तुम्हारा नहीं रखो, तुम्हारा. she said her mobile was stolen at Kurla. Kerala.
But she had to go to whatever. Yeah. हार्बर लाइन जुडिक्शन बताओ कुर्ला में दो Yeah, है actually, सेंट्रल है Kurla has got central and Harbour. So I was on the railway platform number 8 in the train. So it comes under Harbour line jurisdiction. Actually, when I thought कि Kurla railway station पे गया, तो I got down at the next station GTV. I boarded a train towards Kurla, and then वहाँ पे मुझे बोला वडाला. Then even I thought कि police man is trying to goof me up. So I called him कि should I go to Vadala? Then he said कि yeah, Harbour line comes under Vadala. Okay, in this another question. What happens if I am traveling from here to Mangalore? जीरो एफआईआर There's a yeah, actually when there's a procedure called as zero FIR, which can be launched at any of the particular station wherever you are, to the nearest police station wherever you are. But if I am traveling and there is no time for me to go to police station there. हाँ, as we Then will discuss this for 3 टीसी के पास है ना एफआईआर कॉपी टीसी के पास हाँ हाँ TC के बाद में। TC के पास रहता है Complaint सेकंडली book वो FIR copy। 3 years का भी आप बोल रहे थे ना कि जब से चोरी हुआ तुम था कभी कर सकते हो Okay, thank you. since the time your particular object has been lost, उसके Yeah. बाद से I don't have correct. Within 3 years you can file Within 3 complaint. years you can file the complaint. Very fantastic. Yeah, to recover it. This is what I learned from. I have not gone through any literature also. विशाल को दे दो भाई Good knowledge. Thank you. One more case study. Vishal residence stay at the Kalyan. He helped one person whose gold chain was robbed at Thana. He will just say he helped to register FIR. The chain was recovered and the person got back. Vishal. मेरे दोस्त हैं वो अपनी फ्रेंड के साथ में पढ़ने आए थे वो बी फार्मा करके कंप्लीट करके वो क्लास के लिए ठाणे आते हैं कल्याण से ठाणे आते हैं तो अर्ली मॉर्निंग वो लोग क्लास के लिए आए 7 o'clock फिर यहाँ से 12:37 की टिटवाला ठाणे रेलवे स्टेशन से वो डाउन साइड जा रहे थे तो पहले उनको तो कुछ नोटिस नहीं हुआ लेकिन जैसे उनकी ट्रेन चलने लगी तो उसने देखा तो उनके गोल्ड नहीं था उनके तो उन्होंने फ़ोन किया बोला क्या करना है तो मैं बोला कि 1 नंबर पे जाओ लास्ट कॉर्नर CST वहाँ GRP ऑफिस है वहाँ जाके आप कंप्लेंट करो तो वो लोग वहाँ गए तो वहाँ पे उनको फिर वहाँ से स्टेशन मास्टर के ऑफिस में ले गया गया कि वो CCTV फुटेज दिखाने के लिए कि आपका क्या हुआ तो उन लोग ने चैन खींचा था तो पूरा CCTV में पूरा आया कि वो लोग ने चैन खींचा उनका गोल्ड देख रहे थे नीचे देखे थे तो वो नीचे था नहीं कहीं 100% वो किसी ने निकाला क्योंकि उसके बैग से निकाला किसी को पता नहीं चला अब वो भीड़ भाड़ का रहता है डाउन साइड में तो मालूम नहीं पड़ा 12 बजे वो ठाणे GRP में गए उनको पहले स्टेशन मास्टर के ऑफिस में ले गया फिर वहाँ से RPF वाले लेके गए कुछ मतलब नहीं था तो वहाँ से यहाँ से वहाँ भगा रहे थे कि ये बस चले जाए और हमारा काम खत्म हो जाए यहाँ पे कंप्लेन ना हो क्योंकि इनको शायद शो करना होता कि इनका एरिया ज़्यादा क्राइम का नहीं है तो 5 o'clock ही कॉल्ड मी दैट कि रजिस्टर केस हैज़ बीन नॉट रजिस्टर्ड तो मैंने फिर वहाँ से मैं बैंड्रा था फिर वहाँ से हार्डली आधा घंटा लगा मुझे थाने पहुँचने में सो आई वेंट एट थाने रेलवे पुलिस सो आई आस्क्ड हिम व्हाट इज द स्टेटस ही सेड कि दैट नंबर ऑफ पीपल इज वेटिंग फॉर द लॉस द कंप्लेंट सो वी हैव आस्क्ड हिम टू वेट सो वी विल लॉस द कंप्लेंट सो आई सेड इन दैट कि सिंस ऑफ 12 o'clock ही इज वेटिंग टू लॉस दिस कंप्लेंट सो नहीं अरे वो अभी लॉस नहीं कर रहे अभी ऐसा है वैसा हमने ये देखा मतलब सी complaint CRPC 154 is cognizable offense. I also learned from here what is cognizable offense, what is non-cognizable offense. If any person has eating you, that is NC. If anybody has steal your without your permission, if he taken your things, that will be a cognizable offense in CRPC 154. So I know these things because past of few experience was of mine. So I learned from that. तो मैंने उनको बोला मतलब आपने क्यों नहीं किया तो उन्होंने बोला ऐसा नहीं ऐसा है बोला ठीक है आप नहीं करोगे ना ठीक है आप लिख के दे दो नहीं करना है मैं चला जाता हूँ तो बोलते कि आप पावती लाओ उसका झेरॉक्स लाओ चैन कैसा था तो बोला फोटो हमारे पास सब चैन का देख लो आपको करना है तो वो बोले कि हाँ ठीक है करते तो बोला आपको नहीं करना है तो नहीं करो नहीं तो कल मैं स्पीड बोट से भेजता हूँ तो सर से मैंने बात किया तो इन्होंने DCP का नंबर दिया सो मैं फिर से अंदर गया तो मैंने उनसे पूछा क्या DCP रूपाली मैडम है वहाँ पे तो उन्होंने बोला आपको क्या काम है बोला मुझे उनसे मिलना है क्योंकि आप FIR रजिस्टर नहीं करें तो उन्होंने बोला कि नहीं हम कर रहे हैं तो वो 10 मिनट लगा उनका बयान दर्ज होने में क्योंकि अब ऑनलाइन हो गया पेपर पे लिखते हैं नहीं अभी हार्डली 5 मिनट लगता है टाइप करने में वो
जो भी लैंग्वेज मराठी में होता है तो वो 5 मिनट उनको ट्रांसलेट करने में, एक सादे पेपर पे लिखते हैं, पहले साइन लेते हैं, फिर उसके बाद में वो कंप्यूटर में करते हैं, कंप्यूटर में करने के बाद वो 5 मिनट में अपलोड करके फिर वो दे देते हैं। फिर मैं बाहर बैठा था, फिर वो बोलते जाओ जेरोक्स लेके आओ। बोला क्यों जेरोक्स लेके आओ? जरूरत किसको है? आपको है, मुझे कॉपी चाहिए, मैं वो लेके जा रहा हूँ, आपको जेरोक्स चाहिए तो आप इसका जेरोक्स मंगाओ। फिर उसके बाद में तकरीबन 15 से 20 दिन बाद एक कॉल आया। 2 लोग थे कि मैं क्राइम ब्रांच से बोल रहा हूँ, आपका गोल्ड रिकवर हो गया है और आप आके 500 रुपये पर ग्राम देके आप अपना चैन लेके जाओ। फिर मैं बोला यार ये 500 ग्राम करके ये कहाँ से क्या रिकवर होगा? फिर मैंने फिर से फ़ोन लगाया। पहले वो विक्टिम जो थी उसके मोबाइल पे कॉल आया, फिर शी कॉल्ड मी दैट कि आई गॉट अ कॉल फ्रॉम वन नंबर, ही टोल्ड मी टू गिव 500 रुपीज पर ग्राम एंड वी विल गिव यू अ चैन, सेम चैन बट एवर योर फोटो हैज बीन शोन टू अस। तो मैं बोला ओके ठीक है, काम करो, नंबर दो, मैं बात करता हूँ। सो आई कॉल्ड हिम। तो उन्होंने बोला कि मैं क्राइम ब्रांच से हूँ और आपका सोना जो है वो 500 ग्राम दो, 500 रुपये पर ग्राम और लेके जाओ। बोले ठीक है, कहाँ आने का है? तो बोले काम करो भाईकला स्टेशन में मिलो। तो मैं एल्फिस्टन था, वहाँ से 5 मिनट लगा भाईकला पहुँचने में। वहाँ मैंने फिर कॉल किया तो नियर बाई डीसीपी का ऑफिस है भाईकला स्टेशन पे। तो मैंने उनको पूछा आप कौन? तो बोले क्राइम ब्रांच में। बोला फिर आपको किसने आपको अथॉरिटी दिया कि आप 500 रुपये पर ग्राम बेच रहे हो? आप मेरी प्रॉपर्टी आप मुझे बेच रहे हो 500 रुपये पर ग्राम। उन्होंने बोला ऐसा नहीं है सर। देन वन डे समीर भाई वॉज सिटिंग एट ठाणे रेलवे स्टेशन, सो ही told personally to the DCP Rupali madam that one incident has happened in the Thane railway station and your crime officer was demanded bribe 500 rupees per gram to return his money, return his property. So उन्होंने बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, वी विल। तो मुझे कॉल आया कि आपको क्या क्या हुआ था पूरा बताओ। तो मैंने पूरा फोन पे उनको बताया। नेक्स्ट डे आई गो टू द वेबसाइट एंड आस्क समीर भाई व्हाट टू डू। So I learned from there that we have to go to the nearby port, railway port. We have to take a stamp paper and after we have to take the 10 rupees port fee stamp, and we have to write that what incident was happened, and we have to give the proof, our identity card. That's as the doctor ma'am has said. Our incident has been written by, you can write by own handwriting, and after we have to submit in the court, and within 2 days she received her chain. अच्छा, one more thing. Railways introduced the Rail Suraksha app. You can download it mobile. Vishal will explain you. It is very good. In that, all railway stations, station masters number are there. All government railway police stations, senior police inspector number are there. All railway protection force office number and senior their inspectors numbers are there. It is very useful. Just when Vishal used it, he called the Kalyan railway police station, and after his call, FIR was immediately registered. Vishal will say that. One of my friend has his mobile was still at Kalyan railway station platform number 7, last platform, and due to early morning full rush, his mobile was stolen. If you can do all this. Yes, I will explain from here. नहीं इस पे कर सकते हैं क्या लैपटॉप पे? Screen you can show. Yes, I will tell you from here. He had downloaded, sir has downloaded the app. हाँ तो दिखा देना एक मिनट. हाँ wait. It is very useful. तो उनका मोबाइल चोरी हुआ था वो। विशाल ये देख के बता. हाँ, तो अभी उनको कुछ पता नहीं है क्योंकि वो स्टूडेंट है तो उनको कुछ पता नहीं क्या है। तो उन्होंने मुझे कॉल किया, तो मैंने उनको बोला कि दीपक होटल के सामने जीआरपी ऑफिस है, वहाँ जाओ, उनको बोलो मेरा मोबाइल चोरी हुआ है, मेरा कंप्लेन FIR ले। अगर मिसिंग लेता है तो मोबाइल मिलने की कोई चांसेस नहीं है, लेकिन मिसिंग कब होगा कि आप प्लेटफॉर्म पे आप रख के भूल गए तो वो मिसिंग होता है, लेकिन आपके पॉकेट से निकाल के गया तो वो चोरी है। उसके फ्रेंड के साथ में कल्याण जीआरपी में गए, 1 नंबर के जस्ट बाहर 5 साल ऑफिस के बाहर। 6 people was waiting outside that to lodge the complaint. तो इनको बोला कि क्या है? बोले सर मोबाइल मेरा चोरी हो गया। कभी चोरी हो गया? सर अभी 5 मिनट पहले। कहाँ चोरी हुआ? सर 7 नंबर पे। क्या नाम है? वो एक सादे पेपर पे लिखे। बोले एक काम करो कल आओ। फिर वो बाहर आए, बोले भाई वो तो बोले कल आने के लिए। बोला क्यों बोला कल आने के लिए? बोलता है भगा दिया हो। बोला ठीक है। तो ये रेल सुरक्षा ऐप है, इसको डाउनलोड करना बहुत ही सिंपल है, जैसे हम लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं वैसा ये भी है। तो मेरे पास वो है, तो नियर बाय प्ले स्टोर iOS सब पे अवेलेबल है। अभी ये ऐप टेस्टिंग में थोड़ा है क्योंकि सारे अथॉरिटीज के नंबर नहीं है, बट लेकिन मुंबई सबअर्बन रेलवे के 99% आ चुके हैं। CST और चर्चगेट का भी बाकी है।
बाकी टूवर्ड कल्याण, भाईखला, ठाणे, डोंबिवली सबके नंबर आ गए। तो सबसे इसमें सिंपल क्या है कि अगर हम लोग जैसे भी भूल गए, वहाँ कोई कंप्लेन नहीं ले रहा है, तो सबसे अच्छी बात यहाँ पे लिखा है रजिस्टर कंप्लेन। हाँ पहले चलिए फंक्शन बता दे मोटा हाँ मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अभी ये डाउनलोड कर लिया, मैं आपको यहीं से दिखा देता हूँ, सब दिख जाएगा। तो सबसे पहले बस आप बोल रहे थे ना एफआईआर करना है, कंप्लेन करनी है, जैसे आप कोई बोल रहे थे कि बैनर है, कुछ भी है, कोई इधर ड्रग्स एडिक्ट अगर कहीं घुमा है, तो सबसे अच्छा है कि सबसे पहला कॉलम दिया हुआ है रजिस्टर कंप्लेन। अगर आप लॉन्ग, जैसे सर आपने बताया ना कि आप मत्स्यगंगा में जा रहे थे, तो यहाँ पे सर ऑप्शन है स्टेशन ट्रेन कंप्लेंट टाइप। वहां भी आपको मिल जाएगा कि आपका किस तरह का कंप्लेंट टाइप है, जैसे आपका चोरी हो गया या फिर आपको कुछ दिक्कत हो रही है। ट्रेन नंबर आपका दिया हुआ है, ट्रेन नंबर में आप डाल सकते हो। पैसेंजर हो या नहीं हो वो भी कर सकते हो। अगर आपके रिलेटिव कोई सफर कर रहे हैं तो आप वो भी कंप्लेन कर सकते हैं। सेकंड थिंग, आपका टिकट नंबर और पीएनआर नंबर है, तो उससे बहुत हेल्पफुल होता है। क्योंकि आजकल ट्विटर पे कंप्लेन करते तो पहले पीएनआर नंबर मांगते हैं कि प्लीज शेयर योर पीएनआर नंबर सो वी कैन बेटर असिस्ट यू। तो यहाँ पे पीएनआर नंबर, कोच नंबर, बर्थ नंबर, इंसिडेंट डेट, इंसिडेंट टाइम, प्लेस ऑफ रेसिडेंस, इंसिडेंस, ट्रेन सोर्स कहाँ से कहाँ जा रही है और उसके थोड़े से डिटेल अगर आप यहाँ करके दे देंगे तो इसके बाद में एक ऑप्शन आता है माई कंप्लेन। माई कंप्लेन में आप जैसे आप आरटीआई फाइल करते हैं, फर्स्ट अपील करते हैं, सेकंड अपील करते हैं, तो ये फॉलो लेने का बहुत अच्छा है। ये आपको यहाँ पे हर एक 48 घंटे में अपडेट मिलता रहता है कि आपके कंप्लेन का स्टेटस क्या है। ठीक है, ये हो गया कंप्लेन। और ये सेकंड थिंग स्टेशन इन्फॉर्मेशन, तीसरा ऑप्शन उसमें है स्टेशन इन्फॉर्मेशन। जैसे अभी सीएसटी ले लीजिए, कल्याण, मैं कल्याण रहता हूँ, मैं कल्याण में रहता हूँ। पहले वहाँ के जीआरपी इंचार्ज थे पावले, फिर उसके बाद अभी आए पिंगले साहब। तो जैसे ये इंसिडेंट हुआ, मैंने यहाँ से नंबर निकाला, उनको फोन लगाया, बोला सर मेरा भाई वहाँ बैठा है और आपके ऑफिसर बोलते कंप्लेन नहीं लेना, सर क्या चल रहा है। तो उन्होंने, मेरा ऑलवेज कॉल रिकॉर्ड रहता है, तो मैंने वो सुना। उन्होंने उनको बोला की तुम्हाला 1000 वेळा सांगितलंय की तुम्ही असं करू नका, कधी तुम्हाला त्रास होऊ शकतो, कारण सगळी जे कंप्लेन करायला येते ते सगळे सामान्य नसतं। कधी कोणाकडे जर रेल्वे बोर्डचा नंबर आला तर तू काय करशील, ते बोल के उन्होंने बोला काम कर, हो सर मैं कर दो। तो जैसा हमसे व्यवहार करते हैं वैसा वो भी व्यवहार कर रहे थे। मैंने उनको बताया, बोला सर भाई बैठा है कंप्लेन में, बोले कल आओ। तो बोले कि काम करो आप उनको बताओ, और जैसे वो बोले तो वो भी अपनी लँग्वेज में थे, हाँ सर बोला काय करायची आहे, बोला म्हणजे काय, बोला कोण बोलते तुला माहिती आहे, अहो साहब मला माहित ना, मला नव्हतं तुम्ही होता है। तो फिर उसको बोला किसको फोन लगाया, काय को फोन लगाया, कैसे जानते हो, बोला मेरा भाई है ना वो सबको जानता है, और वो अभी तो ऐप भी आ गया सबको, तो अब तो आपका इंफॉर्मेशन सबका वही कंप्लेन भी करेंगे। तो गया घर पे, वो IMI नंबर लाया, उसका 10 मिनट पूरा एफआईआर रजिस्टर हो गया। अभी शायद उसको कल परसों कोई कॉल आया था कि आपका मोबाइल, अगर हमारे पास बहुत सारी मोबाइलें आई हैं, आप उसमें देख लो, अगर आपका कोई है तो आप लेके जाओ। अच्छा, ये ऐप का ये है स्टेशन इन्फॉर्मेशन में जब आप जाएंगे, हाँ, तो कल्याण रेलवे स्टेशन, हाँ, अभी यहाँ पे जैसे कॉल 182 है, तो यहाँ पे कॉल करेंगे तो डायरेक्ट लगता है। अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन, कोई अगर इमरजेंसी है, पैनिक अगर करेंगे तो ये जीपीएस कनेक्टेड है, इंटरनेट की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हेडक्वार्टर में लाइव लोकेशन चला जाता है, तो वो वहाँ से कॉल बैक आता है, वो सोशल मीडिया टीम से। अगर आपको पीनल स्टेटस है तो वो भी आ जाता है। डिवीजन मैप, जैसे आप बोले थे ना सर कि तीन डिवीजन है, रत्ना है, कोंकण और आपका त्रिवेंद्रम और ये, तो ये आपका जो डिवीजन है वो भी सर बता देता है कि आपके स्टेशन नियर बाई जो है और उसका डिवीजन कौन सा, अथॉरिटी कौन सा, वो भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। और यहाँ पे सजेशन लिखा है रेलवे को अगर कुछ इम्प्रूवमेंट करने हैं। इसका मॉनिटर जीएम के यहाँ पे रहता है और सीएससी चीफ सिक्योरिटी कमिश्नर के यहाँ पे एक बड़ी सी एलईडी टीवी लगी है, वहां पे पूरा इंफॉर्मेशन जाता है इसका। और है अगर वहां से अगर कुछ न्यूज वगैरह भी, जैसे मेगा ब्लॉक है तो यहाँ से। और सर इसका इन्फो इतना अच्छा है कि
सबसे पहली बात, ऑन जो वहाँ के स्टेशन इंचार्ज आरपीएफ के हैं उनका ऑफिशियल नंबर, जीआरपी का जो इंचार्ज है उनका ऑफिशियल नंबर, इमरजेंसी मेडिकल रूम जो सर ने सेटअप करवाया अपने लड़के उसका मोबाइल नंबर प्लस लैंडलाइन नंबर, जो भी 4 डिजिट का नंबर है वो है। नियर बाई गवर्नमेंट हॉस्पिटल जैसे कल्याण का रुक्मिणी बाई हॉस्पिटल है तो नियर बाई उसका नंबर, और नियर बाई महात्मा फुले चौक लोकल पुलिस स्टेशन लगता है वहाँ का सीनियर पीआई का मोबाइल नंबर और उसका लैंडलाइन नंबर ये भी इसमें अवेलेबल है। इगतपुरी तक मुंबई सुबह रेलवे का ऑल हो गया है। अभी सब चेंज होने वाले सीएसटी और सच में थोड़ा सा 19-20 है, बाकी 99% एकदम पूरा परफेक्ट है। कभी भी कोई रहे, कोई बोलता है ना हवलदार बोलता है ऐसा नहीं ऐसा है, रेल सुरक्षा डाउनलोड करो, स्टेशन का इन्फॉर्मेशन है, आरपीएफ वालों को फोन करो, वहाँ खुद आता है। अभी मार्च में 12 मार्च को मैं स्टेशन पे देखा कुर्ला रेलवे स्टेशन की वो हैंडीकैप के लिए जो बनाया गया था स्पेशली वो जॉनसन का जो एक्सीलेटर है 1 नंबर का, तो बच्चे लोग क्या करते हैं वहाँ के नियर बाय वो बंद कर देते हैं उसको। तो मैं स्टेशन मास्टर के ऑफिस में गया तो मैंने उसको पूछा बंद किया, तो उसने अनाउंस कराया की ऑन ड्यूटी एक्सीलेटर ऑपरेटर स्टेशन मास्टर केबिन मध्ये यावे, 3 नंबर कुर्ला रेलवे स्टेशन पे है। तो वो आया, फिर वो बताया, बोला सर ऐसा नहीं ऐसा है। तो उसने मुझे बताया कि सर यहाँ के जो बच्चे लोग हैं जो कॉलेज वाले आते हैं वो यहीं बैठते हैं, उसको स्टॉप करके वो लैडर पे बैठते हैं, वो कॉलेज वाले बैठते हैं अपने फ्रेंड के साथ में। तो मैंने यहीं से सुरेश अत्रेया भी वहाँ के आरपीएफ इंचार्ज है, इसी ऐप के द्वारा उनको फोन लगाया तो अपने ऑफिस में उनका नियर बाई है, वो नीचे आए और बात की और मेरे को एक्सप्लेन किया, बोला क्या, क्योंकि इसके पहले मैं उनसे मिल चुका था तो उनको नहीं पता था, लेकिन उनका ऑफिशियल नंबर रहने की वजह से वो नीचे आए। उनको सबको इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि अगर आपको कोई भी कॉल आ रहा है, अननोन नंबर भी है, आप उसको उठाओ, क्योंकि वो ऑफिशियल नंबर गवर्नमेंट का किसी को नहीं मिलता जल्दी, लेकिन रेलवे वाले ऑफिशियल नंबर पूरा शेयर किए। अप्रिशिएट दिस सर। एक क्वेश्चन है, ज़्यादातर हम जब भी कॉल करते हैं कंप्लेन या ग्रीवेंसेस का, कनेक्ट हुआ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सेंट्रल वेस्ट उनका बता रहे हो ना, हाँ वही ट्विटर सबसे अच्छी चीज है। उसके इस ऐप में कोई ऑप्शन दिया है मेल से भेजने का, सब कुछ है वो भी है या? इसमें डायरेक्ट ये मेल के जैसा ही है, आप जैसे भेजोगे ना माय कंप्लेन में, जैसे मेल आप भेजते हो सेंट मेल में आपका जाता है, तो ये आप जैसे कंप्लेन करेंगे ना तो माय कंप्लेन में आपका इसमें स्टोरेज होता है, तो हर 48 घंटे में उसका अपडेट आता रहता है। तो 182 भी करने से अच्छा है, वो भी करते हैं सेंट्रल वेस्टर्न में। मैं खुद मानता हूँ कि कभी कभी वो बोलता है वेस्टर्न में लगा आप सेंट्रल में कॉल करो, आप कॉल ड्रॉप करके फिर कॉल करो, तो ये सेंटर में लगेगा। फिर मैं उसको यूज किया, फिर मैंने कंप्लेन किया। अब 3 कंप्लेन का ऐसा हुआ कि अभी जैसे मैंने कुर्ला में देखा कि वो जितने डॉग्स के तो ये सब लाइटिंग वगैरह थे तो पूरा देखा था। तो कुर्ला स्टेशन के स्टेशन मास्टर थे लखनलाल मीना, तो स्टेशन इंफॉर्मेशन निकाला, उनको फोन किया, बोला सर आप आओगे, मैं आपके ऑफिस में आऊँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि आपके स्टेशन की क्या हाल है। उसने ऑन ड्यूटी और सुपरवाइजर को बोला, उसको 1000 रुपए का फाइन मारा, उसको पूरा 3 बार पानी से पूरा धुलवाया, बीच का ब्रिज जो नया बना था, और जितने वो एनजीओ वगैरह और ये सब थे ना सबको वहां से भगा दिया। आपका शुभ नाम, पूरा नाम? विशाल मिश्रा। एक चीज और बताओ, देखो जैसे यंग है, एक्टिव है, और विशाल मिश्रा है जो एक मुंबई का सबसे पुराना 25 साल पुराना रेल प्रवासी संघ करके पैसेंजर एसोसिएशन है, उनके राधेश्याम शर्मा जी भी आज हमारे इधर वाइस प्रेसिडेंट यहाँ पर आए उत्तराखंड। और नहीं विशाल, तो विशाल मिश्रा भी उनके संगठन में ज्वाइन हो रहा है, तो उससे फायदा क्या होगा कि टीम वर्क बढ़ेगी। इंडिविजुअल करने से टीम वर्क होगा, उनके तो कई 100 हो गए और 25 साल से एक्टिव है। तो ऐसे लोगों को आगे आ रहा है हमारे हक के लिए, कि ऐसा नहीं कि और कोई करेगा या दूसरा क्या करेगा, हम पूरे दिन कहते रहते किसको क्या करना चाहिए। तो मैं कहता हूँ हम क्या करेंगे, वो हम बात करें और कैसे इंप्रूव करेंगे सिस्टम। हम एक दूसरे से सीख सकते हैं। हाँ, और साथ में ज्वाइंट होकर टीम वर्क कर सकते हैं। और इनका संगठन इतना अच्छा है कि 2 दिन पहले शर्मा साहब को सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर कुर्ला रेलवे स्टेशन के महेश बलवंत राव था, उन्होंने 4000 रुपये का तो ऑफिस में गिफ्ट दिया, मुझे लाके बताया, फोटो भी। तो हम पुलिस से जाते कहीं तो हमको भगा देते और उनको तो एकदम वेलकम है, तो रेड कार्पेट ट्रीटमेंट है, तो उनमें और ज्वाइंट होंगे तो और अच्छा होगा। और एक चीज जो 182 हेल्पलाइन का आपने कहा ना, मुंबई में क्या हो रहा है, मैंने पता लगाया कि मैंने भी एक बार फोन किया था सेंट्रल लाइन से,
तो उठाया वेस्टर्न लाइन में, कहा आपने तो वेस्टर्न लाइन में लगाया, मैंने कहा हेल्पलाइन नंबर तो एक ही है। तो उनका जीपीएस नेटवर्क से रहता है, जैसे ट्रेन पूरा डिवीजन में चल रही है तो पूरा के जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के कंट्रोल रूम में वहीं जाएगा। मुंबई में क्या है, उनका सेंट्रल का और वेस्टर्न का दोनों अलग अलग ये है डिवीजन, उनके कंट्रोल रूम अलग अलग है। मगर अभी जैसे अपन जा रहे हैं दादर से, तो दादर सेंट्रल भी वेस्टर्न भी, तो कभी वेस्टर्न का पकड़ता है, कभी सेंट्रल में भी पकड़ लेता है। तो वो कहते हैं फिर से करो, तो मैंने कहा फिर बरोबर कैसे जाएगा, तो वो जो मेरा नंबर है ना वो डाइवर्ट का कुछ बटन दबाते हैं, फिर वो वेस्टर्न को जब जाएगा तो हिंट होके वो सेंट्रल को जाएगा। मगर वो भी रेलवे, क्योंकि वो इमरजेंसी हेल्पलाइन है, तो उसका कुछ तो कॉमन एक कंट्रोल करना चाहिए कि एक ही उठाया और वहीं से इमीडिएट एक्शन हो, और वो इंटरनल एक दूसरे को फॉरवर्ड करे। और कोई सवाल? बहुत अच्छा रहा आज का मीटिंग। और दूसरी बात कैसे होता है, जैसे हम कहते हैं ना स्टेशन पे हॉकर्स के प्रॉब्लम है, हमको सबको मालूम है उसमें करप्शन भी इन्वॉल्व होता है और वो अनहाइजीनिक चीजें बेचते हैं। जैसे भी टीवी में आया एक वीडियो की टॉयलेट में से वो पानी की कितली बाहर लेके आ रहे हैं, चाहे वो रखा होगा या पानी भरा होगा भगवान जाने। टॉयलेट में जो है बर्फ रखा हुआ था, जो पीने का पानी बेचते हैं उसमें जो रखते हैं वो थे। तो ट्रेन में और स्टेशन पे सीसीटीवी है, तो जो मीना साहब खुद रेलवे एम्प्लॉय है और पूरा जाते हैं ट्रेन लेके, तो उन्होंने वीडियो निकाल के भी कंप्लेन किया है। आरपीएफ कहते हैं हम लगातार कार्रवाई कर रहे हैं, वो सही बात नहीं है। तो हम सब एक्टिव होना है, हम जब हमारा हक मांगेंगे तब जाके हमको कार्रवाई होगी, सेटिस्फैक्शन एक्शन मिलेगा। और कोई प्रश्न? हाँ सर। थोड़ा अलग टाइप का है, इट इज रिलेटेड टू इनकन्वीनियंस ऑफ लोकल ट्रेन कम्यूटर्स। टू क्वेश्चंस। एक तो बहुत बार पेपर में पढ़ते हैं कि जो थ्रू ट्रेन है बाहर गांव से आने वाली, उनको प्रेफर देते हैं और लोकल ट्रेन बाजू में रखते हैं, तो लोकल ट्रेन कम्यूटर्स आर वेरी मच वरीड फॉर दैट एंड दे गेट अनॉयड। वो एक क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, मेनी टाइम्स जब स्टेशन पे खड़े रहते हैं वी लिसन दिस वन, आज अंधेरीला जाणारी लोकल ट्रेन 3 नंबर होती, 1 नंबर लाइन इनकन्वीनियंस रिलेटेड। पर्टिक्युलरली आई ट्रैवल अप टू पार्ला, देयर इज अ ट्रेन फ्रॉम ग्रैंड रोड 10:22 अंधेरी बाउंड ट्रेन in the morning. After Bandra, it travels on the harbour track, and every day it goes by the harbour track, and every time there is announcement, आज ही ट्रेन निकल जाएगी तिकडे जाणार. तो why by default railway does not display it on the platform number 1? So these two questions. परफेक्ट। देखिए वो अभी से कई सालों से प्रैक्टिस चला है, वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन को प्रायोरिटी देते हैं और लोकल ट्रेन को स्टॉप करते हैं, और कई बार पैसेंजर ने उसके बारे में एजिटेशन भी किया है, कई बार रेलों को भी किया है। तो लोकल ट्रेन में आप जानते हो हर दिन 75 लाख पैसेंजर ट्रैवल करते हैं, उसमें से कंप्लेन कितने लोग करते हैं? अभी तो लेटर लिखा है, ट्विटर करना है, एटलीस्ट 75 लाख के 50% भी करेंगे। जैसे हार्बर लाइन है, ज्यादा करके 10 के बाद ही ट्रेन 15-20 मिनट लेट होती है। मैंने भी देखा लोग प्लेटफॉर्म में खड़े रहकर देखते रहते, ट्रेन नहीं आया, ट्रेन नहीं आया, लेट है, लेट है, 15 मिनट से ऐसे खड़े रोज खड़े रहते हो। ट्विटर करो, कंप्लेन करो, 1000 लोग खड़े हो तो हर दिन की अगर 1000 ट्विटर जाएगी, 1000 ग्रीवेंसेस आएगी, तो उनको सिस्टम इम्प्रूव करना ही पड़ेगा। एक दूसरा कैसा होता है, जैसे भी मैं हूँ कई साल से एक्टिव हूँ, जिसके पीछे पड़ा